तो चलिए दोस्तों, फिर से एक नए वीडियो के साथ। अगर चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी करते हुए आज दोस्तों अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को क्लिक कर देना। तो चलिए दोस्तों, स्टूडियो वॉइस कैसे बनाते हैं। जी हाँ, बिल्कुल भी फ्री में, वो भी मोबाइल से। DJ Suraj, DJ Suraj, DJ Suraj, यो वॉइस। तो चलिए बिना देरी करते हुए अपने डाटा को ऑन कर लेते हैं। मेरा डाटा ऑन है। चलिए प्ले स्टोर जाते हैं। प्लस सर्च मार लेना है। तो ये वाला सर्च मार लेना, ये दिख रहा है आपको पहला लाइन, ये सर्च मार लेना है आपको। तो मैं ओपन कर चुका हूँ ताकि वीडियो लंबा ना हो। तो आप भी ओपन इंस्टॉल कर लेना इसको। तो चलिए ओपन करते हैं। इसमें कुछ थोड़ा सा सेटिंग है, कट कर देना है। तो आपको थोड़ा सेटिंग में चले जाना है। मैं आपको ऐसा आवाज़ टाइपिंग करके क्या सूरज लिखते हैं, ठीक है। ये हो गया मेरा टाइपिंग। पहले करते हैं, अलाउ कर देना है। DJ Suraj, ठीक है, कुछ थोड़ा सा सेटिंग करना होगा तभी अच्छा आवाज़ आएगा, बिल्कुल भी हिंदी में। तो इसको पहले वाले पे जाते हैं और ये तीसरी नंबर पर चलते हैं और आपको यहाँ पर वेट करूँगा। आपको यहाँ पर लास्ट पे जाना है, इस वाले पे संगीता इंडियन, ठीक है। संगीता इंडियन पे जाना है। थोड़ा सा पहले करके सुन लेते थोड़ा सा। DJ Suraj, देखा ना दोस्तों कितना अच्छा आवाज़ आया। फिर आपको अगर इशो करना है तो नॉर्मली रखना है तो नॉर्मल रख लेना, नहीं तो आप इशो करना चाहते हैं तो इशो कर लेना। बैक चले आना और फिर से पहले करना। DJ Suraj, DJ Suraj, DJ Suraj, DJ Suraj, देखा ना दोस्तों कितना अच्छा आवाज़ आया, सुनने में काफ़ी इंटरेस्टिंग लगा। तो कैसा लगा हमारा वीडियो। अगर सेव करना है तो इस वाले पे जाना है और सेव लिखा हुआ है यहाँ पर। ऊपर सेव कर लेना है। ये हमारा हो गया सेव। तो मिक्सिंग करने के लिए तो बता ही दिए थे अगले वीडियो में, तो कैसे करना है नहीं करना है। तो चलिए, तो कैसा रहा आज का हमारा वीडियो। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों, अगले वीडियो में मिलते हैं।